विनायक बोल रहा था इसकी ये बॉडी ऐसे नीचे लटक गया, ये पंगड़ी-अंगड़ी अड़ने लग गई। तो इसको खोल के पूरा फिर रिपेयरिंग करेंगे। खोलते हैं इसको। जो उल्टी साइड में घुसती है। ये देखो, ये बॉडी जो ये है, ये लटक गया है। ऐसे सीधा होना चाहिए एकदम। कुछ करो। ये पेज कहाँ गया? पेज खोलेंगे। ये पेज खोले। पेज ही नहीं, प्लास्टिक टूट गई, मुझे लगा टूट गई। हाँ। देखो भैया, इसके प्लास्टिक जो पेच कसते हैं ना, वो तो टूट चुकी है। अब अपन कुछ इसका नया जुगाड़ करके पेच को रिपेयरिंग करेंगे। देखो भी पेच को जब इसको करने, इसके अंदर की पीवीसी टूट जावे ना, जब अपन को ऐसे वाइसर लेना है, क्या चारों वाइसर और ऐसे पेच लेना है, तो इसको टाइट कर देंगे, तो इससे ये वापस मजबूत हो जाएगा पहले जैसे नया। तो सारे ठीक है जी। ऐसे भैया इसको चारों पेज कसेंगे वाइसर लगा के, तो ये पीवीसी मजबूत हो जाएगी। ठीक है, इसके बाद में ये पीवीसी टूटने के कारण इसकी बॉडी ऐसे नीचे झुक गई थी। क्या, अब हम इसको वापस फिटिंग करेंगे। पहले तो इसको टाइट कर दिया वाइसर वाइसर लगा के, अब इसको वापस फिटिंग करेंगे। चलो। अब इसकी ये पंगड़ी लेंगे, इसको फिटिंग करेंगे, और इसको ये वापस लेफ्ट साइड में उल्टा घूमेगी, ये अब सीधा नहीं चलेगी, ऐसे उल्टा लेफ्ट साइड में घूमेगी। और ये ओरेंट कंपनी का है फैन। अब कोई पंगड़े अंगड़े नहीं आते। पहले इसकी ऑटो सिंक पे कई देश भी खुले हुए थे, ओके एक्यूरेट कर दिया। अब इसको आई से मतलब हिल रहा था ज्यादा, अब नहीं हिल रहा है। अब इसको क्यों वाइसर लगा दे, इसको एक्यूरेट परफेक्ट कर दिया।